जय माँ काली दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा है दोस्तों आप सभी स्वस्थ होंगे। माता काली का आशीर्वाद और उनकी कृपा सदैव आप पर, आपके परिवार पर बनी रहे। आप सब स्वस्थ रहें, खुश रहें। माता काली से यही प्रार्थना है आप सबके लिए। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि अगर आपके घर में भी रात के समय छत पर से धम धम की आवाज़ें आती हैं या फिर पायलों की आवाज़ आपको छन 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 इस प्रकार की आवाज़ें आपको रात में आती हैं। आपको रात के समय ऐसा लगता है कि आपको कोई व्यक्ति आपका नाम लेकर बार बार बुला रहा है, कोई आपके बाहर का दरवाज़ा पीट रहा है, कोई दरवाज़ा खटखटा रहा है और जब आप बाहर जाकर देखते हैं तो वहाँ कोई भी नहीं होता। तो इन सब के पीछे क्या वजह है? किन कारण से ये सब घटनाएं आपके साथ होती हैं? क्या कारण है इन सब के पीछे? तो दोस्तों मैं पूरी डिटेल में विस्तार से ये सारी जानकारी आपको देने की कोशिश करूँगी कि ऐसा क्यों होता है। वैसे मैं इस टॉपिक की वीडियो नहीं बनाना चाहती थी क्योंकि यूट्यूब पर पहले से बहुत सारी वीडियो हैं इस विषय को लेकर, लेकिन फिर भी मुझे बहुत लोगों ने कमेंट में ये सवाल पूछा है। सबके साथ अलग अलग चीज़ें हो रही हैं। किसी को पायलों की आवाज़ें आती हैं, किसी को ऐसा लगता है कि उनके घर की छत पर कोई घूम रहा है, धम धम इस प्रकार की आवाज़ें उनके कमरे से आती हैं। किसी किसी के तो दरवाजे पर आकर कोई आवाज़ लगाता है, दरवाज़ा खटखटाता है। तो इन सब के पीछे अलग अलग कारण हैं और वो अलग अलग कारण मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। मैं जानकारी को आगे बढ़ाऊं उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो इसी प्रकार की जानकारी के लिए मेरे चैनल को काली माँ की बेटी को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो, हर जानकारी आप तक सबसे पहले पहुँचे। साथ ही वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते हैं तो आप लाइक कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज की जानकारी को। एक एक करके सभी विषय को अच्छे से समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि छत पर धम धम की आवाज़ें क्यों आती हैं। इसके पीछे कई कारण हैं, जैसे कि अगर आपके घर में कोई प्रेत निवास करता है, कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में निवास करती है, तब आपके घर में छत पर से धम धम की आवाज़ें आती हैं। या फिर आपके घर में किसी की अकारण अकाल मृत्यु हुई है, किसी ने फांसी लगा ली हो आपके परिवार में पहले कभी, या कोई पानी में डूबकर कोई मर गया हो, कोई आग में जलकर मर गया हो, किसी ने आत्महत्या की हो, तो ऐसे लोगों को क्या होता है, मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती और ये प्रेत बनकर आपके घर में निवास करते हैं, आपको परेशान करते हैं, आपके अंदर भय पैदा करते हैं, डर पैदा करते हैं। ये प्रेत ही रात का समय होता है, जो प्रेतों का समय होता है, भूत प्रेतों का, वो होता है 12 बजे से लेकर 3 बजे तक का, क्योंकि 3 बजे के बाद ब्रह्म मुहूर्त लग जाता है और उस ब्रह्म मुहूर्त में देवीय शक्तियाँ विचरण करती हैं। तो 12 से 3 के बीच आपकी छत पर ये जो प्रेत होते हैं ये नाचते हैं, कूदते हैं और ये बड़े ही बलवान होते हैं, क्योंकि जिस घर में प्रेत बाधा होती है वहाँ की गई कोई भी पूजा ये प्रेत आपके इष्ट तक पहुँचने ही नहीं देते और बीच में ही आपकी पूजा को खाकर शक्तिशाली बनते रहते हैं। इसलिए छत पर से धमधम की आवाज़ें आना प्रेतों के कारण होता है। दूसरा, आपके घर में अगर नकारात्मक ऊर्जा है तब भी इस तरह की आवाज़ें आपको सुनाई देती हैं। अब नकारात्मक ऊर्जा कैसे आपके घर में आती है? जैसे किसी व्यक्ति को भूत प्रेत या मसान की दिक्कत है और जब उसका ये संकट काटा जाता है, वो किसी चौकी पर जाता है तो उसका संकट जब काटा जाता है तो चौराहे पर उतारे की जो सामग्री होती है, तो कई लोग क्या करते हैं, वो भूत प्रेत का जो उतारे में जो सामान यूज़ होता है उसको क्या करते हैं, चौराहे पर जाकर रखाते हैं, क्योंकि वो जो क्रिया होती है वो ऐसे ही बताई जाती है कि आप जाओ और उसे चौराहे पर आकर रखाओ। तो लोग चौराहे पर उस चीज़ को रख देते हैं। अब क्या होता है कि अब गलती से भी आप अगर उस चौराहे पर उस सामग्री को अगर आप लांग जाते हैं तो वो नकारात्मक ऊर्जा आपके साथ चली आती है आपके घर और फिर आपको परेशान करती है। इसलिए चौराहे पर या रोड पर पड़ी किसी भी सामग्री को लांगना नहीं चाहिए।
एक तो ये कारण हो गया कि इस तरीके से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाएं आ जाती हैं। दूसरा, ऐसे भी कई मंदिर होते हैं जहाँ भूत प्रेत की बाधाओं को काटा जाता है और वहाँ से भी नकारात्मक ऊर्जाएं, ये नकारात्मक शक्तियाँ आपके साथ आपके घर चली आती हैं और ये आपको परेशान करती हैं। अब मंदिर कैसे? जैसे मेहंदीपुर बालाजी का ये मंदिर है, आपने ज़रूर ये नाम सुना होगा, बड़ा ही प्रसिद्ध मंदिर है हनुमान जी का। वहाँ ऐसा कहा जाता है कि जब भी दर्शन करके लौटो तो वापस पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहिए, क्योंकि वहाँ भूत प्रेतों का संकट काटा जाता है। ऐसे में कई केस मैं देख चुकी हूँ, कई केस मैं सुन चुकी हूँ वहाँ के, कि लोग वहाँ दर्शन करने गए थे और भूत प्रेत उनके साथ उनके घर चले आए। वहाँ के मंदिर में आप कभी जाकर देखना, वहाँ प्रेत बाधा से पीड़ित व्यक्ति मंदिर में और मंदिर के बाहर दरवाजे पर लटके रहते हैं। बालाजी की शक्ति होने के कारण ये मंदिर के बाहर भागते हैं। ऐसे में आप मुड़कर देखते हैं तो ये आपके साथ आपके घर चले आते हैं और फिर ये आपको आकर आपके घर में परेशान करते हैं। तो ये इस प्रकार की शक्तियाँ जब आपके घर में रहती हैं तो फिर आपके घर में आपकी छत से धम-धम की आवाज़ें आती हैं। अब बात करते हैं कि पायलों की आवाज़ आने के क्या कारण हैं। आपके घर में जो रात में पायलों की आवाज़ छन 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 आती है, वो क्यों आती है? तो इसके पीछे भी 2 कारण हैं। पहला कारण ये है कि अगर आपके घर में कहीं धन गड़ा हुआ है, तब आपको पायलों की आवाज़ें आएंगी। धन यानी कि माया। माया जो होती है वो पायलों की आवाज़ द्वारा आपको बुलाती है। वो बोलती है कि मुझे आकर लो, ये धन लो। कई बार आपको सपने में भी बहुत सारा धन दिखाई देता है। वो माया आपको स्वप्न के माध्यम से बताती है कि वो धन आपके घर में कहाँ किस जगह गड़ा हुआ है। लेकिन वो माया आपको ऐसे ही नहीं मिलती, वो गड़ा हुआ धन आपको ऐसे ही नहीं मिल जाता। वो बलि मांगता है, घर के लोगों की बलि मांगता है। आपने ये चीज़ें सुनी भी होंगी कि जिसके घर में धन गड़ा हुआ मिलता है वहाँ आकस्मिक मौतें होने लगती हैं, उस घर के लोग पागल हो जाते हैं। तो इस कारण से भी आपके घर में पायलों की आवाज़ें आती हैं। जहाँ माया होती है वहाँ पायलों की आवाज़ें छन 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 इस प्रकार आती हैं। तो एक कारण ये रहा। दूसरा कारण होता है कि प्रेतनी जब आपके घर में निवास करती है तब भी आपके घर में छन छन की आवाज़ें आएंगी पायलों की। जैसे प्रेत होते हैं वैसे ही प्रेतनी भी होती है। तो जब ये घर में होती है तब इस प्रकार की आवाज़ें आती है। अब कई लोग बोलेंगे कि दीदी आपने अपने पहले वीडियो में बताया था कि पायलों की आवाज़ अगर रात में आती है तो वो देवी शक्ति का आगमन होता है। तो वो एक अलग चीज़ है। वो पायल की जब आवाज़ आएगी तो उसमें आपको डर नहीं लगेगा, और देवी शक्ति का जब आगमन होता है तो डर का आभास नहीं होता, और वो जो अनुभव आपको होते हैं वो बड़े सकारात्मक अनुभव होते हैं। वो आपको आपके आसपास महसूस होते हैं, इतनी दूर से आवाज़ नहीं आती है। प्रेत जो प्रेतनी होती है वो जब पायलों की आवाज़ छन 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 करती है तो वो ऐसा लगता है कि दूर से आवाज़ आ रही है, आपके घर में ही लेकिन बाहर से आवाज़ आ रही है, आपको आसपास का नहीं लगेगा। और वो जो आवाज़ आएगी तो उसमें आपको डरावना सा अनुभव होगा। और शक्ति का जब आपके घर में आगमन होता है, आपको घुंघरुओं की आवाज़ें जब आती हैं तो उसमें आपको डर का अनुभव नहीं होता। ये प्रेतनी की वजह से होता है। इसलिए दोनों चीज़ें अलग अलग है। तो ये पायलों की आवाज़ आने के कारण मैंने आपको बताए। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको कई बार रात में ऐसा लगता है कि आपको कोई नाम लेकर बुला रहा है, कोई दरवाज़ा आपका खटखटा रहा है। तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, ऐसा नहीं है कि कोई चोरों चक्का अगर आपके घर में आ गया है इसलिए वो आपको दरवाज़ा पीटेगा। चोर घर में आएगा तो वो दरवाज़ा नहीं पीटेगा, ठीक है? तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर इस तरीके की चीज़ आपके साथ होती है, कोई दरवाज़ा आपका जो आपका घर का मेन डोर है, जो आपके घर का मुख्य दरवाज़ा है, अगर उसको कोई रात में इस तरीके से खटखटाता है, आपको कोई आपका नाम लेकर बुलाता है, तो आपको सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि ये शुभ संकेत नहीं होता है। कोई आपका परिचित होगा तो वो आपको फ़ोन लगाएगा, आजकल फ़ोन के ज़माने हैं, ठीक है? फ़ोन लगाएगा, आपको आने से पहले बताएगा। इमरजेंसी है तो फ़ोन ज़रूर लगाएगा, लेकिन इस तरीके से गेट को लगातार नहीं बजाएगा। ऐसा आपके संग कब होता है? जब कोई नकारात्मक शक्ति आपके घर में प्रवेश करना चाहती है,
या फिर कोई आपका परिचित होता है, कोई तांत्रिक जो आप जिससे आपकी दुश्मनी है, वो आपके घर में जब चौकी भेजता है, कोई ऐसी चीज़ आपके घर में छोड़ता है, तब वो चीज़ आकर आपके दरवाजे को खटखटाती है और आपको आपके नाम से बुलाती है। वो नाम से भी ऐसे बुलाएगी जैसे आपको लगेगा कि आपको आपकी माँ बुला रही है, आपकी बहन, किसी परिचित की आवाज़ में आपको आवाज़ लगाएगी, ताकि आप दरवाज़ा खोल दो और वो आपके घर में प्रवेश कर सके। ये जो चौकी आपके घर में भेजी जाती है या कोई नकारात्मक शक्ति जो होती है, ये कभी भी आपके घर में ये खिड़की दरवाज़ों से प्रवेश नहीं करेंगी, ये छत के ऊपर से प्रवेश नहीं करेंगी, ये हमेशा आपके घर के अंदर घुसती हैं, घर के मेन दरवाजे पे से। इसलिए जो आपके घर का मेन दरवाज़ा है, वो उसे ही आके बार-बार बजाती है और आपको बुलाती है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको 3 बार उससे पूछना है कि कौन है, कौन है, कौन है? अगर वो तीनों बार जवाब देती है, तो आप चौथी बार जाकर खोज सकते हैं, क्योंकि वो आपको कोई परिचित हो सकता है। क्योंकि ये जो 3 बार ऐसा भी होता है कि अगर उसने 3 बार आवाज़ लगाई है बाहर से और अगर आपने जवाब दे दिया कि हाँ ठीक है, आ रहा हूँ, आ रही हूँ, इस तरीके का आपने कुछ बोल दिया, तो भी उस तंत्र का प्रभाव आपके ऊपर हो जाता है और फिर आपके घर में लड़ाई झगड़े बढ़ जाते हैं। इसलिए बहुत आपको अलर्ट रहना है, इन सब चीज़ों से आपको बचकर रहना है। जब भी इस तरह की आवाज़ें आपको आती हैं, तो आपको एकदम से जाके दरवाज़ा नहीं खोलना है, ठीक है? एक वजह तो ये हो गई कि बाहर से जो आवाज़ें आती हैं, वो किस कारण से आती हैं। दूसरा, अगर आपका घर किसी ऐसी जगह है, मतलब आपके घर के आस-पास शमशान घाट है या फिर कोई नहर है, कोई नदी है जहाँ लोग आत्महत्या कर लेते हैं कूदकर, तो वहाँ क्या होता है, ऐसी जो आत्माएँ रहती हैं, नकारात्मक ऊर्जा रहती है, वो वहाँ भटकती रहती हैं। फिर वो क्या भूखी आत्माएँ रहती हैं, वो चाहती हैं किसी शरीर को, कि कोई शरीर उनको मिल जाए और वो अपनी भूख को मिटा सकें। तो वो किसी के घर में घुसना चाहती हैं, किसी के शरीर को पाना चाहती हैं। इसलिए ये आत्माएँ आपके घर के बाहर उठा-पटक करती हैं, आपको परेशान करती हैं। अगर किसी का घर अस्पताल के आसपास होता है, ऐसे सरकारी अस्पताल जो पुराने अस्पताल होते हैं, तो वहाँ आप देखते होंगे नवजात बच्चों की मृत्यु हो जाती है, कई लोग मर भी जाते हैं। तो जिन लोगों का घर अस्पताल के पास होता है, उन लोगों से कभी जाकर पूछना, उनके घर में बच्चों के रोने की आवाज़ें आती हैं, औरतों के चीखने की, चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है अस्पतालों में कि जिन महिलाओं की डिलीवरी होने वाली होती है, तो प्रसव पीड़ा के कारण उनकी मृत्यु हो जाती है, तो कई बार बच्चा भी नहीं बच पाता है और वो भी नहीं बच पाती हैं। तो ऐसे में ये आत्माएँ फिर आस-पास के जो घर रहते हैं, उनको निशाना बनाती हैं और वहाँ जाकर लोगों को परेशान करती हैं। कई ऐसे केस हो जाते हैं कि दहेज के कारण लोग, जो लड़कियां रहती हैं, जो महिला रहती हैं, जलकर मर जाती हैं, कैसे भी करके अस्पताल में मर जाती हैं। तो वहाँ आसपास में जितने घर होते हैं, तो ये जो आत्माएं होती हैं इन महिलाओं की, ये फिर लोगों को परेशान करना चालू कर देती हैं, खासकर महिलाओं को टारगेट करती हैं। इसलिए इन सब से आपको बचना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ अपने घर में करना चाहिए। दुर्गा सप्तशती में है दुर्गा कवच का पाठ, उसका आपको पाठ करना चाहिए, ठीक है? हनुमान चालीसा का, राम रक्षा स्तोत्र का आपको पाठ करना चाहिए, ताकि कोई भी नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश ना कर सके। तो ये थी मेरी आज की जानकारी। उम्मीद है आपको ये मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगी कि किस प्रकार इस तरीके की नकारात्मक ऊर्जाओं से बचा जाए। आज की वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ आपसे दूसरे वीडियो में। तब तक आप सभी को जय माता दी। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और कमेंट में सभी को जय माता दी ज़रूर लिखना है। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूँगी। तो अभी के लिए इतना ही। धन्यवाद।